अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप लोग सब कैसे हैं? खैरियत से? वेलकम टू नीलो किचन। नीलो किचन में आज बना रही हूँ कहवा। बहुत ही नॉर्मल सा बेहतरीन कहवा बना रही हूँ। इजी रेमेडी है बिल्कुल। आपका वो कहवा 5 मिनट में तैयार हो जाएगा। ठीक है व्यूअर्स, तो मैं आपको बताती हूँ। बहुत मज़ेदार कहवा होगा और अच्छा होगा। देखिए गला बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। तो मैंने 1 कप गर्म पानी माइक्रो में घुमा लिया। 1 कप पानी ले, माइक्रो में घुमाएं और 1 पिंच काली मिर्च का पाउडर 1 पिंच लें। ठीक है, और 1 पिंच काला नमक। ठीक है, काला नमक से आपका रेशा बिल्कुल पिघल जाएगा। ये बेहतरीन नुस्खा है, आप लोग ये करें। कोई किसी ने नहीं बताया, फर्स्ट टाइम ही ये बता रही है नुस्खा। आप लोग ये अप्लाई करें, बिल्कुल जड़ से आपका गला सही होगा बिल्कुल तकरीबन। तो अब इसमें 1 चम्मच जाएगा शहद। ठीक है व्यूअर्स, फटाफट बनेगा कहवा। 1 चम्मच शहद जाएगा। अब शहद को इसको मिक्स कर रहे हैं, मिक्स वेल। गरम गरम ही इसको कहवा आप पिए, इतने मज़े का लगेगा कि बस नहीं। थोड़ा सा फ्लेवर चेंज होगा, थोड़ा सा नमक डाल के, लेकिन अच्छा होगा। इससे गला बिल्कुल जैसे लगेगा दवाई खा लिए, दवाई की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जिसको भी नज़ला खांसी हो, बुखार की शिद्दत से जिस्म टूट रहा, तो आप ये खा लें। शहद में तो वैसे ही शिफा है। तो ये मिक्स करें और अब मैं थोड़ा सा आपको चख के बताऊँगी। ये देखिए व्यूअर्स, अब मैंने ये डाला था, ये चख के बता रही हूँ। बड़े मज़ेदार है ये देखिए। है थोड़ा सा टेस्ट नमक की वजह से ना, लेकिन आप गले के लिए पी लें, बस गला सही हो जाएगा। खांसी होगा, रेशा ग्रीन वाला जो जमा हुआ नज़ला होता है ना, सीना जकड़ा हुआ, बिल्कुल इससे बेहतरीन हो जाएगा। तो व्यूअर्स ये देखिए, अभी आप देखना और आप लाजमी बताएं कमेंट्स में कैसा लगा ये कहवा। अच्छा जी व्यूअर्स, अल्लाह हाफिज़। दुआओं में याद रखना, शेयर कर दें मेरी वीडियो को। ओके, सब्सक्राइब कर दें चैनल।